नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर विनय मेहरा, होम्योपैथी प्रैक्टिशनर। जैसा कि आप देखते हैं कि अभी मौसम का बदलाव हो चुका है, सर्दियां काफ़ी ज़ोर से चल रही है। तो इस अवस्था में जैसे कि घर घर में जुकाम, खांसी, बुखार की समस्याएं बच्चों से लेकर बड़ों तक आ रही है। इसके अंदर होम्योपैथी के अंदर बहुत अच्छी दवा आती है, टसिटिन नाम से कफ सिरप आता है, जिसका एक एक चम्मच गुनगुने पानी में लेने से बहुत अच्छी राहत होती है, जिसमें कि गले में खराश और छाती में भारीपन, दर्द वगैरह जो कफ की वजह से हो जाता है, उसमें बहुत अच्छी राहत मिलती है। तो आप इसे टर्सेटिन की दवा की एक एक चम्मच गुनगुने पानी में इस्तेमाल करिए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। धन्यवाद।